यामाहा की 3 ऐसी बाइक जो अपने पावरफुल इंजन को लेकर इंडिया में सबसे ज्यादा पॉपुलर है। नंबर 3 पे आती है MT-15। इस बाइक में मिलता है 155 सीसी का काफी पावरफुल इंजन जो अपने सेगमेंट में 200 सीसी तक के बाइक को भी टक्कर देती है और इसका एक्स शोरूम कीमत शुरू होता है मात्र 1,70,000 रूपए से। नंबर 2 पे आती है R15 वर्जन 4। यह बाइक अपने सेगमेंट की सबसे पावरफुल सुपर बाइक है जिसकी टॉप स्पीड 160 किलोमीटर तक जाती है और इसका ऑन रोड कीमत शुरू होता है 2,10,000 रूपए से। नंबर 1 पर आती है यामाहा की FZ-X। यह बाइक हाल ही में इंडिया में लॉन्च हुई है, लेकिन अपने दमदार इंजन को लेकर यह बाइक भी ट्रेंड पे चल रही है और इसकी स्टार्टिंग कीमत है मात्र 1,36,000 रूपए।